नंबर 1, चाउमीन खाने से शरीर में मैदा और अत्यधिक नमक की वजह से ब्लोटिंग, सुस्ती और पाचन खराब होने जैसी समस्याएं हो सकती हैं। नंबर 2, यदि आपको कफ की समस्या है तो तुलसी के साथ शहद हर 2 घंटे में लें, इससे कफ से जल्दी छुटकारा मिलता है। नंबर 3, सर्दियों के मौसम में रोजाना सुबह गर्म दूध के साथ केला खाने से शरीर अंदर से गर्म रहता है और ऊर्जा बनी रहती है। नंबर 4, घी में हेल्दी फैट्स होते हैं जो दिमाग की कार्यक्षमता और ताकत को बढ़ाने में मदद करते हैं। नंबर 5, एवोकाडो एक बेहतरीन फल है जो स्वस्थ वसा और कई आवश्यक पोषक तत्वों से भरपूर होता है।